नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल गीता रसोई में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम इस बारे में बात करेंगे कि जैसे ही मौसम चेंज होता है, बरसात से गर्मी आती है और गर्मी से बरसात, बरसात से जाड़ा आता है, तो जब मौसम की चेंजिंग होती है तो हमारे बच्चों को जुखाम, सर्दी और खर खर की आवाज़ यहाँ से आना शुरू हो जाती है। बच्चे हमारे बीमार पड़ना शुरू हो जाते हैं। बहुत सारे बच्चों में ऐसी शिकायतें पाई जाती हैं कि जब मौसम की चेंजिंग होती है तो बच्चों को बुखार, खांसी और खर की आवाज़ और जुखाम वगैरह आने लगते हैं। अगर पहले से हमने सही समय में अपने बच्चों की बीमारी का ध्यान नहीं दिया तो ये जब बच्चे बड़े होते हैं तब ये उसका बड़ा रूप ले लेती है और बड़े तक बच्चों को ये जैसे कि सांस फूलना, खर की आवाज़ और ये बहुत सारी बीमारी बड़े तक बनी रहती हैं। सबसे पहला ध्यान तो पेरेंट्स ये है कि बच्चों को फ्रिज का पानी बिल्कुल भी ना पिलाएं। बच्चों को पानी बॉयल करके बच्चों की बोतल में भर लें। साफ सुथरी बोतल भी होनी चाहिए बच्चे की। बॉयल करके उसको पानी को भर लें और बच्चे को पानी को ठंडा करने के बाद उसी पानी को, उबाला हुआ जो पानी है, उसी को आप बच्चे को बार बार पिलाएं। और दूसरा ये है कि अगर किसी को घर में, किसी सदस्य को भी घर में खांसी जुखाम है तो उसको बच्चे के पास उसको ना आने दें। पेरेंट्स बच्चे को थोड़े से भी लक्षण आपको लग रहे हैं कि बच्चे को जुखाम खांसी होने वाली है या हो रही है, और इससे पहले कि बच्चे को फीवर आ जाए तो आपको क्या करना है कि रात में बच्चा बोतल से दूध पी रहा है तो बच्चे को दूध में थोड़ी सी हल्दी मिला लें उसमें, और हल्दी को मिला करके बच्चे को सोते समय जरूर से जरूर उसको दूध को पिलाएं। इसी उसमें हल्दी मिलानी है दूध में, और आप देखेंगे कि रात को हमने बच्चे को पिलाया है और हमारा बच्चा जो है सुबह होते ही अच्छा हो गया है। उसको मतलब ये लक्षण जो है कम हो गए हैं। ऐसा पेरेंट्स ऐसे ही आप बच्चे को जो दूध है इसी तरीके से 2-3 दिन तक पिलाएं। और जब बच्चे को आपके खांसी और बुखार और जुखाम है और खर की आवाज़ बच्चा कर रहा है तो उसमें आपको क्या करना चाहिए। जब यह बच्चों को आप समझ रही हैं कि हमारे बच्चे को होने वाला है, यह हो गया है, तो बच्चे को क्या करना चाहिए कि जो सरसों का ऑयल होता है, सरसों के ऑयल में 3-4 कली लहसुन की कलियां डाल लें और उसको गर्म कर लें। गर्म करने के बाद उसको ठंडा कर लें और बच्चे को रात में सोते समय बच्चे को अच्छी तरीके से चेस्ट में और हर जगह हथेलियों में, पूरे बदन में बच्चे की अच्छी तरीके से मसाज कर दें और सुबह होते होते तक आपका बच्चा अच्छा हो जाएगा। ये पेरेंट्स बहुत ही अचूक उपाय है, घरेलू नुस्खे हैं, इनसे बहुत बच्चे सही होते हैं। अगर हम इन तरीकों को अपनाते रहें तो हमारा बच्चा कभी बीमार होने ही न पाए। पेरेंट्स ऐसे ही हमारे नन्हे मुन्ने क्यूटी पाई बच्चों से जुड़ी हुई अच्छी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और लाइक शेयर कीजिए।